गाइस गेस व्हाट, जो मैंने ड्रेस मंगाई थी बिल्कुल फ्री में शीन से, वो मुझे रिसीव हो चुकी है और ये काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। मुझसे बिल्कुल भी वेट नहीं हुआ था, इसलिए मैंने इसे पहले ही खोल के देख लिया था। मैं आपको दिखाती हूँ इसका लुक कैसा है। फ्रंट से तो ये बिल्कुल प्लेन है, लेकिन बैक इसका, आई एम लविंग दिस ड्रेस गाइस। ये देखो बैक से बिल्कुल बैकलेस है। मैं आपको वियर करके दिखाती हूँ। नजर एक नंबर तुझे कम